ਵਿਦਿਅਕ ਕੌਰ ਜੀ ਦੀ ਅੰਤਿਮ ਅਰਦਾਸ ਵਿੱਚ ਜੁੜ ਬੈਠੇ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਸੰਗਤ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਨੇਹਾ ਜੀ ਦੀ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਆਹ ਹੁਕਮ ਕਮਾਏ ਕੱਲੇ ਆਵੇ ਨਾਨਕਾ ਸੱਦੇ ਉੱਠੀ ਲਾਏ। ਇਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਹੁਕਮ ਹੈ, ਉਹਦਾ ਭਾਣਾ ਹੈ। ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖੁਸ਼ੀਆਂ, ਬੱਚੀ ਦਾ ਵਿਆਹ, ਬੇਟੇ ਦਾ ਵਿਆਹ, ਔਰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਸ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਵੀ ਮੁਖੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਮਾਂ ਹੀ ਜਿਹੜੀ ਘਰ ਦੀ ਮੁਖੜੀ ਹੁੰਦੀ ਆ। ਉਸ ਦਾ ਚਲੇ ਜਾਣਾ, ਉਹ ਸਮਾਂ ਦੇਖੋ ਵੀ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਹੋਵੇਗਾ, ਪਰ ਇਹ ਰੰਗ ਹੈ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ। ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਵੀ ਉਹੀ ਦਿੰਦਾ, ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਨਾ ਸਹਿਣ ਵਾਲੇ ਦੁੱਖ ਵੀ ਉਹੀ ਦਿੰਦਾ, ਬਸ ਉਹਦਾ ਭਾਣਾ ਹੀ ਆ। ਭਾਈ ਤੁਖਾਰੀ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਆਈ ਵੀ ਵਿਆਹ, ਇੱਕ ਦਿਨ ਵਿਆਹ ਕੀਤਾ ਔਰ ਦੂਸਰੇ ਦਿਨ ਤੱਪੜ ਵਿਛਾ ਕੇ ਅਫਸੋਸ 'ਤੇ ਬੈਠ ਗਿਆ। ਇਹ ਅਵਸਥਾ ਬਹੁਤ ਔਖੀ ਆ। ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਕਿਰਪਾ ਕਰੇ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਭਾਈ ਨਛੱਤਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਮੁੱਚੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਇਹ ਭਾਣਾ ਮੰਨਣ ਦਾ ਬਲ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੇ। ਹੋਰ ਕੋਈ ਚਾਰਾ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਜਿਸ ਠਾਕਰ ਸੋ ਨਾ ਹੀ ਚਾਰਾ, ਤਾਂ ਕਿਉਂ ਕੀਜੇ ਸਾਧਨ ਵਿਸ਼ਕਾਰਾ, ਅਸਾਂ ਜ਼ੋਰ ਨਹੀਂ ਜੇ ਕਿਸ ਘਰ ਹਮ ਸਕੇ, ਜਿਉਂ ਪਾਵੇ ਤੋ ਬਖਸ਼। ਤੋ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਚਰਨਾਂ 'ਚ ਅਰਦਾਸ ਬੇਨਤੀ, ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਹੋਰ ਕੋਈ ਵੀ ਉਪਰਾਲਾ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਤੇਰਾ ਹੁਕਮ ਆ। ਜਿੰਨੇ ਸਵਾਸ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਸੀ, ਜਿੰਨਾ ਤੱਕ ਸੁੱਖ ਹੋ ਕੇ ਉਹ ਆਪਣੀ ਯਾਤਰਾ ਪੂਰੀ ਕਰਕੇ ਗਏ ਆ, ਤਾਂ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਚਰਨਾਂ 'ਚ ਅਰਦਾਸ ਬੇਨਤੀ। ਦੇਹੋ ਸੱਜਣ ਅਸੀਸੜੀਆਂ, ਜੇ ਹੋਵੇ ਸਾਫ ਸੁਮੇਰ, ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਕਿਰਪਾ ਕਰੇ, ਪਿਛੜੀ ਆਤਮਾ ਨੂੰ ਸਦੀਵੀ ਤੌਰ 'ਤੇ ਆਪਣੇ ਚਰਨਾਂ 'ਚ ਨਿਵਾਸ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੇ, ਪਿੱਛੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਭਾਣਾ ਬੰਨਣ ਦਾ ਬਲ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੇ। ਅਤੇ ਜਿੰਨਾ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਇਸ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਮਾਣ ਦਿੱਤਾ, ਇਹ ਮਾਣ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਬਣਿਆ ਰਹੇ। ਸਾਰੇ ਸਕੇ ਸੰਬੰਧੀ ਸੱਜਣ ਮਿੱਤਰ, ਸਨੇਹ ਰੱਖਣ ਵਾਲੇ, ਦੁੱਖ ਵੰਡਾਉਣ ਵਾਲੇ ਸਾਰੇ ਤੁਸੀਂ ਆਇਓ, ਸਭ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਪਵਿੱਤਰ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਪਵਿੱਤਰ ਹਾਜ਼ਰੀ 'ਚ ਬੈਠੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਸ਼੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਸਰਦਾਰ ਨਛੱਤਰ ਸਿੰਘ ਗਿੱਲ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਪਤਨੀ ਸਾਡੇ ਭੈਣ ਜੀ ਦਲਵਿੰਦਰ ਕੌਰ ਜੀ ਪਿਛਲੇ ਦਿਨਾਂ ਵਿੱਚ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਚਰਨਾਂ 'ਚ ਜਾ ਨਿਵਾਜੇ ਨੇ। ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਵੀ ਬਹੁਤ ਵਿਸਥਾਰ ਨਾਲ ਦੱਸਿਆ। ਦੋ ਪੰਕਤੀਆਂ ਗੁਰਬਾਣੀ ਵਿੱਚੋਂ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਹਰ ਵੇਲੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਰਹਿੰਦੀਆਂ, ਢੁੱਕਦੀਆਂ ਰਹਿੰਦੀਆਂ। ਇੱਕ ਤਾਂ ਇਹ ਕਿ ਲੱਖ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀਆਂ ਜੇ ਸਤਿਗੁਰ ਨਦਰ ਕਰੇ, ਦੂਜੀ ਇਹ ਕਿ ਘੱਲੇ ਆਵੇ ਨਾਨਕਾ ਸੱਦੇ ਉੱਠ ਜਾਏ। ਜੇ ਉਹ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਵੀ ਉਹਦੀ ਨਜ਼ਰ ਸਵੱਲੀ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਮਿਲਦੀਆਂ, ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਦੁੱਖ ਮਿਲਦਾ ਫਿਰ ਇਹ ਵੀ ਉਹਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਪਰ ਇਹ ਦੋਨੋਂ ਪੰਕਤੀਆਂ ਇਸ ਪਰਿਵਾਰ ਲਈ ਇੱਕੋ ਟਾਈਮ 'ਤੇ ਆ ਕੇ ਮਿਲੀਆਂ ਨੇ। ਉੱਧਰ ਬੇਟੀ ਦਾ ਅਤੇ ਬੇਟੇ ਦਾ ਵਿਆਹ, ਅਤੇ ਨਾਲ ਭੈਣ ਜੀ ਹੁਣਾਂ ਦਾ ਜਾਣਾ, ਬਹੁਤ ਦੁੱਖਦਾਈ ਅਸਹਿ ਗੱਲ ਹੈ। 14 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਬੇਟੀ ਦਾ, ਸਰਪ੍ਰੀਤ ਕੌਰ ਦਾ ਆਨੰਦ ਕਾਰਜ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿਆਹ ਕਾਰਜ ਪੂਰੇ ਹੋਏ ਔਰ 15 ਨੂੰ ਭੈਣ ਜੀ ਹੁਣੀ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਚਰਨਾਂ 'ਚ ਜਾ ਨਿਵਾਜੇ। 17 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਬੇਟੇ ਮਨਵੀਰ ਸਿੰਘ ਗਿੱਲ ਦਾ ਵਿਆਹ ਸੀ, ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਪੋਸਟਪੋਨ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਸੋ ਨਾ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਅੱਗੇ ਕੋਈ ਜ਼ੋਰ ਹੈ, ਨਾ ਹੀ ਸਾਡੀ ਕਿਤੇ ਸੁਣਵਾਈ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਇੱਦਾਂ ਵੀ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਕਿਉਂਕਿ ਕਾਸ਼ ਉਹ ਪਰਮਾਤਮਾ, ਉਹ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਾਨੂੰ 10-15 ਦਿਨ ਹੋਰ ਦੇ ਦਿੰਦਾ, ਅਤੇ ਉਹ ਆਪਣੇ ਅੱਖੀਂ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਦੇਖ ਕੇ ਜਾਂਦੇ, ਇਹ ਵੀ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਦਾ ਆਨੰਦ ਮਾਣ ਕੇ ਜਾਂਦੇ। ਮੇਰੇ ਗੀਤ ਦੀਆਂ ਦੋ ਲਾਈਨਾਂ ਨੇ ਕਿ ਐਡੀਆਂ ਪੀੜਾਂ ਜਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਖਾਲੀ ਥਾਵਾਂ ਭਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀਆਂ। ਇਹ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਪੀੜਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਹ ਨਾਲ ਰਹਿਣੀਆਂ, ਅਤੇ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਇਹ ਖਾਲੀ ਥਾਵਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਹ ਦਿਸਦੀਆਂ ਰਹਿਣੀਆਂ, ਕਦੇ ਵੀ ਭਰ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀਆਂ। ਕਿਉਂਕਿ ਦੁੱਖ ਬਹੁਤ ਅਸਹਿ ਹੈ, ਅਕਹਿ ਹੈ, ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਦਾ ਓਟ ਆਸਰਾ ਲੈਣ ਲਈ ਅੱਜ ਇਸ ਅਰਦਾਸ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋਏ ਹਾਂ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਇਹ ਭਾਣਾ ਮੰਨਣ ਦਾ ਬਲ ਬਖਸ਼ੇ, ਅਸੀਂ ਫਿਰ, ਕਿਉਂਕਿ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀਆਂ ਪੂਰੀਆਂ ਕਰਨੀਆਂ ਪੈਣੀਆਂ, ਨਿਭਾਉਣੀਆਂ ਪੈਣੀਆਂ, ਅਸੀਂ ਫਿਰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਉਸੇ ਰਾਹ 'ਤੇ ਉਸ ਰੂਹ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਉਸ ਰੂਹ ਨੂੰ ਨਾਲ ਰੱਖਦੇ ਹਾਂ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀਆਂ ਮੰਜ਼ਲਾਂ ਸਰ ਕਰ ਸਕੀਏ। ਇਸ ਅਰਦਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਛੱਤਰ ਗਿੱਲ ਵੀਰ ਨਾਲ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਪਿਆਰ ਰੱਖਦੇ ਨੇ ਲੋਕ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਅੱਜ ਆਏ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਹੈ। ਔਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਸੱਜਣ
जेड़े कई जे मैं करके आ नहीं सके मैं उन्होंने जिक्र करना चाहवागा क्योंकि नछत्र गिल वीर की असल कमाई यही है जी आप देखते हैं। साढ़े सी एम साहब सरदार भगवंत सिंह मान साहब मेरे नाल उन्होंने कल फोन पर गल की और दसिया कि मैं नछत्र होना नाल पिछले दिनों कई बार गल कर चुका मैं आना जरूर सी पर क्योंकि गुजरात गया हो इस करके मेरे को आ नहीं होना मेरी हमदर्दी मैं नाल हाँ नछत्र गिल वीर उन्होंने और जनाब हंसराज हंस सैंती साहब वो भी दिल्ली मसरूफ ने उन्होंने भी आना सी उन्होंने भी असं धन्यवाद करते हैं शोक संदेश उन्होंने वालों भी आया है। सो संगीत की दुनिया में भी बहुत सारे सज्जन आए हैं मैं टाइम टू टाइम उन्होंने नाँ पढ़ते रहाँगा जिन्हों का ना रह भी जाए उन्हों की हाजरी प्रवान है सारे ही नछत्र गिल वीर के नेड़े दोस्त ने सारे की हाजरी प्रवान है। श्रद्धांजलि के रूप में बहुत सारे लोग बहुत सारे सज्जन जेडे इस समाज की रहनुमाई करते हैं बहुत अच्छा बोल सकते हैं सारे तो मैं क्षमा मंगागा पर फिर भी कुछ दोस्तों कुछ साथियों मैं इतने माइक पर बुलावगा। सब तो पहला सरदार सुरिंदर सिंह भुलेवा राठा एम एल ए गढ़ शंकर सबका एम एल ए गढ़ शंकर उन्होंने मैं बेनती कराँगा क्योंकि परिवार के बहुत नेड़े ने उन्होंने मैं बेनती कराँगा कि वह आके पिछड़ी रूह में श्रद्धांजलि के रूप में अपने शब्द कह सरदार सुरिंदर सिंह भुलेवा राठा अज बहुत ही वैरागमय समय से श्री गुरु ग्रंथ साहब महाराज जी पवित्र गोज विराजमान गुरु ग्रंथ साहब संगत जी वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह। राणा रावण कोर रहे रंग न तुंग फकीर बारी आपो अपनी कोई न बंदे धीर जिहा जी जी लिखिया तिहा हुक्म कमाए कले आवे नानका सदी उठी जाए दे महाबाप अनुसार साढ़े बहुत ही सत्कारयोग सरदार नछत्र सिंह जी गिल जी दे सत्कारयोग धर्म पत्नी बीबी दलविंदर कौर जी को आप श्रद्धा के फुल भेट कर वास्ते कतर हुए हैं। गिल परिवार वालों उन्हां दी रूह की शांति के लिए अपने ग्रह विखे तुरकी बाणी के जाप करवाए उपरंत छेवें पातशाह मीरी पीरी दे मालक श्री हरगोबिंद साहब महाराज जी के पवित्र स्थान पर दीवान सजाए गए ने कीर्तनी जथे ने बरागमय कीर्तन सरवण गवाए ने अरदास तो उपरंत हुक्मनामे सरवण किए ने जिथे बीबी दलविंदर कौर जी साढ़े को बहुत जल्दी इस परिवार चो कूच कर गए जिथे बीबी दलविंदर कौर जी ने बड़ी मेहनत की अपने बच्चों सपुत्र के सपुत्री को जन्म दिता उन्होंने क्वालिटी एजुकेशन दिती ते अज साडे वीर नछत्र सिंह जी गिल जो कि संगीत की दुनिया के देश विदेश के पंजाबी मां बोली प्यार करते हुए पंजाबी मां बोली सिखरा ते पहुँचाउण वास्ते बहुत वड्डा योगदान पाया उहदे विच बीबी दलविंदर कौर जी का बहुत वड्डा योगदान सी और कुछ बीमारियां इंसान को लगदियां कुछ इलाज हो जाते ठीक हो जाते कोई ला इलाज हो जाया कर दिया ने और परिवार ने गिल परिवार ने देश के नामी हॉस्पिटल के लिजा के उन्हों का इलाज कराया पर जो अकाल पुरख को मंजूर सी वो भाणा वरत गया बीबी दलविंदर कौर जी संसार चो कूच कर गए जिन्हों का घाटा मैं कहना गिल परिवार को बहुत बड़ा बड़ा घाटा पिया और जिथे संगीत परिवार को बहुत बड़ा घाटा उत्थे सानू इलाका निवासियों को बहुत बड़ा घाटा पिया क्योंकि साढ़े हल्के गढ़ शंकर च नगर आ अकालगढ़ जिथे मीरी पीरी के मालक छेवें पातशाह श्री हरगोबिंद साहब महाराज आए उत्थे भी पवित्र स्थान ने जिथे दलीप सिंह जी गिल नछत्र सिंह जी गिल जिथे संगीत की दुनिया योगदान पाया उत्थे धार्मिक कामों के लिए और मेडिकल कैंप ला के हजार लोगों का इलाज जो हर साल करवाते बहुत बड़ा गिल परिवार का योगदान आ समाजिक कामों के लिए हिस्सा लेना और दुनिया के अगांह वधू देश
कनेडा वर्गे मुल्क दे विच जाके धर्म दी किरत करके उत्थे भी समाज सेवा दे विच जुटे हुए ने। ते गिल परिवार नूं अज बहुत वड्डा जिथे घाटा पिया, क्योंकि माँ दा असीं देना कदी दे नहीं सकदे। माँ इक जग जननी आ, मावां ठंडियां छावां, माँ जी आखण छावां बूटा, मैनूं जग ते किधरे नज़र ना आवे। जिस तों छां आधारी लैके रब ने सुरग बनाए, रब ने सुरग बनाए, बाकी कुछ दुनिया के बूटे जड़ सुकियां सुक जाग जावन, ए तेरे बूटा फुला दे मरजाया मरजा जाए। माता कदी भी अपने बच्चे का कन दुखदा नहीं देख सकती, जिन्ना चिर माता के बच्चे अपने परिवार के नहीं आ जाते उन्ना चिर माता अपने बच्चों का रस्ता तकती रही है। सिर के अज के ये दुखदाई समय से जिथे वो माँ का आशीर्वाद इन्होंने बच्चों से, अज वो बच्चे माता के आशीर्वाद तो वांझे रह गए। जिथे नछत्र गिल जी जिथे बहुत बड़िया सेवावान निभा रहे हैं, उत्थे बहुत बड़ा घाटा संगीत परिवार को पिया। तो मैं गुरु के घर चरणों से कामना करता सच्चे पातशाह बीबी दरिंदर कौर जी ने स्वर्गों के वासा देना, पिछे गिल परिवार को दुख की घड़ी के भाणा मन का वल बख्शना। धन्यवाद। वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह। कीर्तन करदे आं भाई महताब सिंह ते भाई शमशेर सिंह होना दे कीर्तनी जथे ने वैरागमई कीर्तन करते हैं। हाजरी लवाई है परिवार वालों, सारी संगत वालों उन्हों का बहुत बहुत धन्यवाद है, क्योंकि समागम तो असल च ब्याहां दे सी, खुशियां दे सी। साढ़े बहुत सारे दोस्त ते नाल रिश्तेदार, बेटी के रिश्तेदार और बेटे के वो भी आए ने, वह भी इत्थे बैठे ने अरदास विच। धन्यवाद। और मैं नाल नाल जिन्हें मैं ना पढ़ सका पढ़ता रहांगा टाइम टू टाइम। संगीत की दुनिया में जिहड़ा बहुत वड्डा नाम है चरणजीत आहूजा साहब, उन्हां दा आउणा इत्थे इह तसदीक करता है कि साडे वीर नछत्तर गिल ने असल कमाई भी की है। संगीत की दुनिया चों बहुत सारे दोस्त गायक गीतकार म्यूजिक डायरेक्टर आए ने, सतविंदर बुग्गा जी, गुरमिंदर कैंडोवाल, भुपिंदर गिल, हरविंदर थांधी साहब, हरिंदर भुल्लर, रूबी जी फाइन टच कंपनी, जसवीर गुणाचौरिया, जैस औजला कनेडा, जगदेव मान, मनजीत पप्पू, लक्ष्मण सिंह टंडा साहब, रत्तू रंधावा, हरजीत मठारू, हरजिंदर पल, रिमपी किंदरा साहब, सुदेश कुमारी जी, हरविंदर थांधी, हरजीत हरमन, बलदेव राही, रणजीत मणि, सुरिंदर लाडी जी, होर बहुत सारे दोस्त आए ने, मैं अगे भी ना बोलांगा। तो हुण मैं आवाज़ देवांगा सरदार मोहन सिंह बंगा जी, साबका MLA साहब, वो भी परिवार के बहुत नेड़े ने, बहुत नेड़े जानते हैं नछत्तर गिल नाल, बहुत देर तो वो विचरते ने, उनका प्यार है इस परिवार नाल। सो अपनी शरदा के फुल भेट करेंगे सरदार मोहन सिंह बंगा जी। फरीदा दरियावे कन्ने बंगला बैठा केल करे केल करेंदे हंझ नूं, अचिंते वाजपेई ते सरब दे, केलां विसरियां जो मन चेतना चेते संसो गल नहीं रब की है। साध संगत अज आपां सारे अपने बहुत ही सत्कारयोग भैण जी दलविंदर कौर जी, धर्म सपत्नी सरदार नछत्तर सिंह गिल जी, जो कुछ समा बीमार रहने तो बाद कुछ दिन पहला सानू विछोड़ा दे गए हैं, उन्होंने अंतम अरदास में शामिल होए हैं। मैं उन्होंने श्रद्धा के फल भेट करदा। साध संगत भैन जी दलविंदर कौर जी बहुत ही सियाने ते मेहनती इंसान सन, और उन्होंने नछत्तर गिल जी के नाल मिल के इतने बच्चों नू पालिया, चंगी सिक्ख्या दित्ती, और जे एक सफल संगीत के विच एक नाम बनाया गिल साहब ने, तो भैन जी ने परिवार को संभालिया पालिया, और वो इन्ने सियाने सद के अपने जिन्ने भी घर के रिश्तेदार के ब्याह शादियां दुख सुख के समागम होंदे सी सारे उन्होंने को सलाह लेके चलते सी, और मैं उन्होंने दा खड़िया चेहरा हसू हसू करदा चेहरा भी देखिया। तो जिस दिन बेटी का विआह सी, पहला भोग सी घर दे विच, ते उस दिन उन्हां दी हालात जिहड़ी उह देखी नहीं सी जा रहे, लेकिन साध संगत मौत इक अटल सच्चाई है,
जोर ना जीवन मरन ना जोर, ना कोई अपनी मर्जी से संसार से आता तो ना ही उसके हुक्म तो बिना कोई जाता। मरण लिखाए मंडल में आए, मौत पहला लिखी जाती है, जन्म बाद में हों। गुरु रविदास जी ने कहा उच्चे मंदिर साधन सोई एक घड़ी बंदरह न हो तन ऐसे जैसे घास की टाटी जल गयो घास रल गयो माटी। ये पंजा तत्तों का बने हुआ शरीर आखिर मिट्टी के मिल जाना। तो बाबा फरीद ने भी कहा, फरीदा फरीद साहब कहते हैं कि फरीदा दरियावे फरीदा पंख परौनी दुनी सुहावा बाघ नौबत बाजी सवा सौ चलण का कलसार। जिस तरह मंदिर मसीत गुरुद्वारे को मुसाफा ठहरता है, इस तरह साड़ी ये जिंदगी है। सवेरे नौबत बजती है, सारे आप अपने कामों में चल पे। सात संगत मौत राजे नूं भी आउंदी है, फकीर नूं भी आउंदी है, गरीब नूं भी आउंदी है, वीर नूं भी आउंदी है। लेकिन परमात्मा ने एक चैनल बनाया कि बच्चा जन्म लैंदा, जवान हुंदा, ब्याह हुंदा, बड़ेपा हुंदा, फिर मौत हुंदी है। जे दरख्त नूं भी आपां टाणी तोड़दे हां तां उहदे तों भी पाणी रिसदा है। तो जिस तरह भैण जी साडे कोलों विछड़े हन, परमात्मा ने सानूं थोड़ा जिहा भी समा होर नहीं दिता खुशियां देखण दा परिवार दीआं, ते परमात्मा नाल गिला भी हुंदा है। लेकिन गिले तों सिवाए असीं कुछ कर नहीं सकदे, उस दे भाणे विच ही रहना पैंदा है। ते मैं समझदा कि गिल परिवार नूं यह बहुत एक कहते सह सदमा पहुंचे। महाराज के चरणों में अरदास बेनती है कि भैन जी ने अपने चरणों में निवास बख्शन, पिछे नछत्र वीर जी बेटा बेटी नूं सारे परिवार को यह भाणा मनने की शक्ति देन। और साढ़े वीर बलदीप सिंह जी कनेडा तो उस दिन इतने हाजिर है और भराई साहब ना कंधे ना कंधा ला के खड़े है। तुम भी सारे गिल परिवार के दुख शामिल होने आए हैं। मैं समझदा कि गिल परिवार का थोड़े आने के नाल दुख घटेगा। महाराज इन्हों शक्ति दे दुख सहण की और महाराज इन्हों इस परिवार को चढ़ती कला बख्शे। वाहेगुरु जी का खालसा। संगत में जय कृष्ण सिंह रौड़ी साहब डिप्टी स्पीकर पंजाब वो भी बैठे ने, धन्यवाद करते हैं परिवार वालों। और साडा वीर बलदीप गिल कनेडा तो ब्रदर नछत्र गिल दे धामी साहब यूके तो बहुत प्यारे मित्र ने नछत्र गिल होना दे। साडे परिवार गुरचरण सिंह खक साहब हरचंद सिंह गिल साहब उन्होंने सारे परिवार के मैंबर बैठे ने, उन्होंने भी धन्यवाद। कुलविंदर कैली गुरलेज अख्तर अमदाद अली संगीतकार मंगी माल साहब गुरमेज बेली आई जी डोगरा साहब कुलवंत भवरा जी के यूके तो लखवीर लखा घुला सराड़े वाला के बी ढींसा साहब यूके तो गुरुजीत चरणजीत हुजा साहब मनी औजला अजायब औजला पट्टी भड़ी वाला कुलविंदर किला कुलविंदर किंदा बी एम पी फायर दिनेश स्पीड रिकॉर्ड तो दिनेश शाम चौरासी और बंटी वालिया एम सी फगवाड़ा प्रधान कांग्रेस फगवाड़ा ये भी सब संगत में इस अरदास शामिल होने लिए आए हैं। इन्हों का बहुत बहुत धन्यवाद करता। हुण मैं बेनती करांगा सरदार दलजीत सिंह चीमा साहब साबका सिक्ख्या मंत्री साहब जिन्होंने अपने टाइम पर बहुत सुचजे ढंग स्कूलों में कॉलेजों में काम किए हैं। सो उन्होंने बेनती करांगा इस परिवार नाल उन्होंने बहुत नेड़ता है। सरदार दलजीत सिंह चीमा साहब शहदा के फुल पेंट कर रहे जुग जुग अटल साहब श्री गुरु ग्रंथ साहब जी की पावन पवित्र गौतर निगमान के गुरु रूप साध संगत रसना पवित्र करो फतेह पुराण करो। वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह। गुरबाणी का फरमान घर घर यो पहुंचा सदड़े नित पवन सदन हारा सिमरिय नानक से दे। बहुत ही औखा समय और बहुत ही दुखदाई जी है वो सारा घटना करना। यहोजे मौके पर कई बार शब्दों की भी घाट महसूस होनी शुरू हो जाती। जिस तरह मेरे तो पहले सारे बुलारिया ने कीर्तनी सिंह ने जिंदगी की इस अटल सच्चाई बारे वर्णन किया, उस हकीकत तो आप सारे जाने गुरबाणी के थां थां सानू
गुरु साहब ने जिंदगी की इस असलीयत तो सचेत किया, पर मैं महसूस करता क्योंकि बहुत लंबे समय तो मैं परिवार के नेड़े होने करके सारी तकलीफ नू सुनिया भी है देखा भी कि पिछला तकरीबन साल ही सरदार नछत्तर सिंह गिल होरा वास्ते बच्चों वास्ते परिवार वास्ते बहुत औखा समा रहा, क्योंकि एक तक बीमारियां यह नामराद ने जदों पहचान होती है अद्धी जान तो उदों निकल जाती, फिर अरदासां दा दौर जारी रहता, अरदास होती है कि चलो जिन्नी उम्र लंबी हो जाए उन्ना ही परमात्मा का शुक्र, हौली हौली दिनों दिन स्थिति उन्हां दी बहुत गंभीर होती गई। अखीर ते परिवार की एक इच्छा सी कि चलो बच्चों के कारज उन्होंने होंदया होंदया कर दिते जाए, ये चीज़ां भावें कही नहीं जाती लेकिन बड़िया जज्बाती होंदिया, इहो जिहे फैसले लैने बड़ा औखा काम होंदा। पहला वड्डे समागम रखे सी, फिर स्थिति जब देखिया छोटे किते, पर अखीर तक अरदास सी कि ये कारज जिहड़े दोवें बच्चों के वह निभ जाए, पर जिस तरह मालिक नूं मंजूर सी बेटी का कार्य वो अपने हाथी कर गए, पर बेटे का जिहड़ा ब्याह का समागम सी वह मुलतवी करना पिया। इस करके ये जिहड़ी मानसिक पीड़ा है, एक जान का दर्द और एक उहदे नाल जदों बाकी चीज़ां जोड़ के देखते हैं तो आम इंसान वास्ते ये सारिया चीज़ां एको वेले सहन करनियां बहुत औखा होता, पर गल फिर उत ही है कि जो कुछ है वो हुक्म दे विच है, और सानू गुरु साहब ने उपदेश भी यही दिता है कि सो सिख सखा बंधन है भाई, जे गुरु के भाणे विच आए अपने भाणे तो चले भाई विछड़ जुटेगा, भावें कहना सौखा है ये मिलना बहुत औखा है, पर पंचम पिता ने नाल समझाता सी जिस ठाकुर से वह ना ही चारा ताको की जे सदना, इस करके बहुत औखा समय, मैं सारे परिवार के दर्द को समझदा, पर नाल ही मैं अपने वीर को कहना चाहना कि तुसी बहुत दुनिया का दूर दूर जाके दुख दर्द वंडिया खुशियां सांझियां कीतियां, एक बहुत वड्डा परिवार इस वेले भी समुद्रा तो पार भी अज भी इत्थे भी पंजाब दे विच भी बाहर भी तुहाडी उन्हां ने समा चंगा होवे उहदे वास्ते अरदास कर, इस करके हिम्मत नहीं हारनी, ये उहदा हुक्म है। साडे गुरु साहिबान वल देखिए तो बड़े औखे संकट के समय भी उन्होंने सानू धीरज रखने वास्ते कहा, मैं अरदास करता कि परमात्मा सारे परिवार को हौसला बख्शे हिम्मत बख्शे तो आने वाले समय के फिर एक परिवार चढ़ने कला के हो, शब्दों के नाल मैं अपनी उस भैन को श्रद्धा के फल भेट करता हुआ कि मैं जाचेगा वाहेगुरू जी का खालसा वाहेगुरू जी की फतह। मैंने दो तीन बार ये हुक्म होया अनाउंस कर दौ बुलारिया बेनती कर दौ कि टाइम की नजाकत देख, पर मैं ये देख रहा कि बुलारे इन्ने सियाने इन्ने समझदार ने कहण की लोड़ ही नहीं पी, इस करके मैं अनाउंस नहीं किया, सारे बहुत ठीक टाइम थोड़ा टाइम लै रहे हैं, सारे का धन्यवाद। और कमल कटारिया साहब जनील अख्तर सरपंच साहिब पलार एस जी पी सी मैंबर रणजीत खुराना जी साबका डिप्टी मेयर मैनेजर सरदार नरेंद्र सिंह जी एस जी पी सी सुखबीर किन्नरा जी जैली गुरकृपाल सूरापुरी रविंदर गरेवाल साहब कमल गोपा राय बंसी परनाला लखा नाज कुलविंदर गिल युद्धवीर माणक शमशेर संधु जी सुरेंद्र शिंदा जी बैठे ने बलविंदर सिंह धालीवाल जी गुरमीत वालिया गुरजीत वालिया राम मूर्ति भाणोकी लहमर हुसैनपुरी साहब मनजीत मेवी सरजीत फुल गोविंद सुखीजा काशी राम चंद हसन माणक ये सारे संगत में बैठे ने, इन्होंने सारे का बहुत बहुत धन्यवाद। हुण मैं बेनती करांगा जनाब श्री जय किशन रौड़ी साहब डिप्टी स्पीकर मौजूदा सरकार पंजाब जिहड़े इस परिवार के बहुत नेड़े ने
बलदीप सिंह गिल होना के बहुत नेड़े ने, नछत्र गिल होना के बहुत नेड़े ने, उन्होंने बेनती करा कि साड़ी भैन की पिछड़ी हुई रूह में शरदा के फुल भेट करने लिए मगते हैं। जय कृष्ण जोड़ी साहब। साहिब श्री गुरु ग्रंथ साहब जी की गोद में जुड़ बैठी सत्संग जी, वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह। अज असी साढ़े बहुत ही सत्कारयोग भैन जी दलविंदर कौर जी, उन्हां दी अंतिम अरदास दे विच शामिल होने लई समाजिक राजनीतिक धार्मिक मित्र यार दोस्त रिश्तेदार सारे इकत्र होए हैं। और अज सचमुच निशिंदर सिंह गिल साहब और गिल परिवार के नाल दुख वंडाउण दे लई बहुत ही वड्डी गिणती दे विच संगीत की दुनिया का मैं समझदा शायद ही कोई सितारा होवेगा जिहड़ा इत्थे नहीं पहुंचिया, क्योंकि जदों एक संत महापुरश जी ने उन्होंने शिष्य ने पूछा कि सच ते झूठ की है, तो उन्होंने उन्होंने दो पैसे दिते ते कहा कि जाके बाजार विचों लिया। तो जदों बाजार दे विच गया ते उन्हें कल्ले कल्ले दुकानदार नूं पूछा कि मैनू सच ते झूठ चाहिए, तो उन्होंने हस के दस दिता। तो पर जदों पुजी हुई रूह कोल गए तो उन्होंने लिख के दे दिता कि जीना झूठ है तो मरना सच है। जो भी जीव इस संसार से आया उन्हें एक दिन जाना है, पर सच्चाई यह है क्योंकि जोड़ा अज का दुख है ये असह तो अकह है। जो फल कच्चा टुटता है तो टाणी विचों भी जोड़ा उत्थे पानी बनता है। गिल साहब का परिवार, क्योंकि सियाणे ने कहा कि हर एक कामयाब मर्द के मगर एक औरत का हथ है, वो औरत साड़ी बेटी के रूप में हो सकती है, साड़ी माँ के रूप के हो सकती है, साड़ी पत्नी के रूप के हो सकती है, साड़ी भैन के रूप के हो सकती है। मैं समझदा क्योंकि गिल साहब का जिहड़ा परिवार है साढ़े परिवार के नाल इन्हां दी तीन चार पीढ़ियों की सांझ है, क्योंकि गढ़शंकर ते अकालगढ़ पिंड जिहड़ा बिल्कुल नेड़े है। और सचमुच मेरे तो पहला बोलते हुए बुलारियां ने इस परिवार के संघर्ष बारे, संघर्ष के बाद उस परिवार की प्राप्ति बारे बड़े विस्तार के गल की है। सरदार हरदीप सिंह गिल कि जिहड़ी कि हर साल आके लोड़वंदा दे लई जिहड़े मसीहा बन के आउंदे ने, मैं उन्होंने गल कर रहा सी, मैं कहा क्योंकि खुशी में शामिल होइए तो खुशी वधदी है, दुख में शामिल होइए तो दुख घटता है। मनाण तो खुशियां आए सके पर परमात्मा कुछ होर ही मंजूर सगा। और अज मैं अपने वालों और स्पैशल तौर पर साढ़े माणयोग पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान जी, जिन्होंने कि मैनू उचे तौर पर स्पैशल सुनेहा भी लाया, मैं उन्होंने दसिया, मैं क्या जी साडा तो परिवार है, मैं तो जाना ही है, ने कहते भी मेरे वालों भी स्पैशल तौर पर जाने के जोड़े है शरदा के फुल भेट करने हैं। मैं परम पिता परमात्मा के चरणों में अरदास बेनती करते हैं कि बिछड़ी हुई रूह में अपने चरणों में निवास देन, सानू सारयां जिहड़ा है वो भाणा मनण दा वल बख्शण। वाहिगुरू जी का खालसा वाहिगुरू जी की फतह। संगत विच बलवीर सिंह चंगेड़ा साहब कनेडा तो वह भी आए ने बैठे ने, उन्हां दा भी धन्नवाद करते हैं परिवार वालों। और मैं उन्होंने बेनती भी करूँगा तो सारे तो बाद मैं उन्होंने बेनती करा धन्यवाद करने परिवार वालों सारी संगत का। सो संगत में सुरेश कुमारी जी, हरविंदर ओढ़पुरी, बूटा मुहम्मद, हरदीप संघा फिल्मी कलाकार, सुचा रंगीला, जस्सी जौहल, नूर स्टेट सैकटरी, एच एस भजन अमरीका तो डिप्टी राजा, जुगली शुगली जी, और इब्राहिमपुरों सरपंच साहब बलदीप सिंह जी, मनोहर धारीवाल रिहाना पट्टी, भाई मनजीत सिंह जी कैलीफोर्निया, हरभजन सिंह राठौर साहब, सारे दोस्त बैठे ने, सारे का बहुत बहुत धन्यवाद। किसी वीर का किसी दोस्त का ना रह भी गया हो खिमा का जाचक हाँ, सारे की हाजिरी प्रवान है। सो मैं हम बेनती करा सतविंदर बुग्गा साहब
जिहड़े नछत्तर गिल दे बहुत भरा वांग ने इस परिवार नाल बहुत नेड़े दी साझ है उन्हां दी। नछत्तर गिल ने जदों गायकी शुरू कीती सी ते उह सतविंदर बुग्गा दी देख रेख हेठ शुरू कीती सी। सो बहुत प्यार बहुत अनिखड़मा संबंध है इन्हां दा। मैं बेनती करांगा सतविंदर सिंह बुग्गा साहब अपनी शब्दां दे खुद पेट करन। सतगुरां दी महान हजूरी विच जुड़ बैठे गुरु रूप गुरु खालसा साध संगत जी, वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। अज असी वीर नछत्तर गिल उन्हां दी धर्म पत्नी साडी भैण मेरी भरजाई दलविंदर कौर बिंदर उन्हां दी अंतिम अरदास ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋਣ ਲਈ ਪਹੁੰਚੇ। ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ, ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ। ਨਛੱਤਰ ਹੋਰਾਂ ਦੇ ਕੈਰੀਅਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਧਰਮ ਪਤਨੀ ਦਾ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਯੋਗਦਾਨ ਹੈ। ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ 1990 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਇਸ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਜੁੜਿਆ ਹੋਇਆ। पिता जी सरदार हरदीप सिंह गिल सरंगी वादक जिन्होंने संगीत दे विच बहुत योगदान पाया, किवें अकालगढ़ दे विच स्ट्रगल की नछत्तर होरां ने और किवें पाटे उत्थे उस तो बाद फिर फगवाड़े। मैनू सारे घरां दे विच बहुत बार ਜਾਣ ਦਾ ਮੌਕਾ, ਰੁਕਣ ਦਾ ਮੌਕਾ, ਰਹਿਣ ਦਾ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ ਮੈਂ ਅਤੇ ਨਛੱਤਰ ਅਕਸਰ ਅਸੀਂ ਇਕੱਠੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਬਹੁਤ ਕੀਤੇ ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਵੀ ਕਿਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਸਬੱਬ ਬਣਨਾ ਮੈਂ ਨਛੱਤਰ ਨੂੰ ਕਹਿਣਾ ਕਿ ਆਪਾਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਰੋਟੀ ਆਪਾਂ ਹੋਟਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖਾ ਕੇ ਘਰ ਚੱਲਾਂਗੇ, ਘਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਅਸੀਂ ਜਾ ਕੇ ਸੌਵਾਂਗੇ, ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਫਿਰ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ 'ਚ ਜਾਣਾ ਕਿਉਂਕਿ ਗੁਰੂ ਜੀ ਬੈਠੇ ਨੇ ਬਹੁਤ ਸਤਿਕਾਰ। ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਬਣਾਏ ਗੀਤਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਦੁਆਬੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕਰਨ ਦਾ ਬਹੁਤ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ। ਹਫ਼ਤਾ ਹਫ਼ਤਾ 10-10 ਦਿਨ 15-15 ਦਿਨ ਇੱਥੇ ਹੀ ਦੁਆਬੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿਣ ਦਾ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ। ਕੁਛ ਰਾਤਾਂ ਅਸੀਂ ਅਕਾਲਗੜ੍ਹ ਕੱਟਣੀਆਂ, ਕੁਛ ਰਾਤਾਂ ਅਸੀਂ ਪਾਟੇ ਕੱਟਣੀਆਂ, ਕੁਛ ਰਾਤਾਂ ਅਸੀਂ ਫਗਵਾੜੇ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੱਟਣੀਆਂ। ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਛੱਤਰ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਆਪਾਂ ਹੋਟਲ ਰਹਿ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਹੈ ਗੁਰਕਿਰਪਾਲ ਸੋਰਾਪੁਰੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਛੋਟੇ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਿੱਘ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਘਰ ਬੇਸ਼ੱਕ ਛੋਟਾ ਸੀ ਪਰ ਦਿਲ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਸੀ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਕਹਿਣਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਭਾਜੀ ਆਪਾਂ ਘਰ ਹੀ ਰਹਿਣਾ, ਘਰ ਹੀ ਰਵਾਂਗੇ, ਭਾਵੇਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਦੋ ਬੰਦੇ ਹੋਣ, ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਚਾਰ ਬੰਦੇ ਹੋਣ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਰੋਟੀ ਪਾਣੀ, ਸਵੇਰੇ ਉੱਠ ਕੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਕਰਕੇ ਸਕੂਲ ਭੇਜਣਾ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਕਰਨਾ, ਮੈਂ ਦਿਲੋਂ ਰਿਣੀ ਹਾਂ ਇਸ ਪਰਿਵਾਰ ਦਾ ਕਿ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਡਾਢਾ ਮੋਹ ਹੈ। ਬਿਹਤਰ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦਾ ਫੁਰਮਾਨ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਉਪਜਿਓ ਸੋ ਬਿਨ ਸਹਿ ਪਰੋ ਆਜ ਕੇ ਕੱਲ੍ਹ। ਜਿਹੜਾ ਇਨਸਾਨ, ਜਿਹੜਾ ਜੀਵ ਇਸ ਧਰਤੀ 'ਤੇ ਆਇਆ ਉਹਨੇ ਇੱਕ ਦਿਨ ਜਾਣਾ, ਪਰ ਜਿਹੜਾ ਟਾਈਮ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇਨਸਾਨ ਜਾਂਦਾ ਉਹਦਾ ਦੁੱਖ ਜ਼ਰੂਰ ਹੁੰਦਾ। ਅੱਜ ਗਿੱਲ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਦੁੱਖ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਅਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇੰਨੀ ਛੋਟੀ ਉਮਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭਾਬੀ ਹੋਰਾਂ ਦਾ ਚਲੇ ਜਾਣਾ ਬਹੁਤ ਹੀ ਦੁਖਦਾਈ ਹੈ। ਬੱਚੇ ਛੋਟੇ ਨੇ, ਜਿਵੇਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਕਿ ਕਰਨ ਕੁਛ ਹੋਰ ਆਏ ਸੀ ਕੈਨੇਡਾ ਤੋਂ, ਕਰਨ ਵਿਆਹ ਸ਼ਾਦੀ ਕਰਨ ਆਏ ਸੀ, ਪਰ ਇਹ ਮਾਲਕ ਦਾ ਭਾਣਾ ਹੈ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਦਿਲ ਦੀਆਂ ਗਹਿਰਾਈਆਂ 'ਚੋਂ ਇਹੀ ਅਰਦਾਸ ਕਰਦਾ ਕਿ ਇਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਭਾਣਾ, ਸਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮੰਨਣਾ ਪੈਣਾ ਅਤੇ ਵਿਛੜੀ ਆਤਮਾ ਨੂੰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਆਪਣੇ ਚਰਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਿਵਾਸ ਬਖਸ਼ੇ ਅਤੇ ਸਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਬਲ ਉਦੋਂ ਬਖਸ਼ੇ। ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਮੇਰਾ ਬੜਾ ਮਨ ਸੀ ਕਿ ਜਨਾਬ ਚਰਨਜੀਤ ਅਹੁਜਾ ਸਾਹਿਬ ਉਹ ਵੀ ਦੋ ਸ਼ਬਦ ਜ਼ਰੂਰ ਬੋਲਦੇ, ਪਰ
ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਖਰਾਬ ਹੈ, ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਿਹਤ ਵੀ ਠੀਕ ਨਹੀਂ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪਰਿਵਾਰ ਕੋਲੋਂ ਮਾਫ਼ੀ ਮੰਗੀ ਹੈ ਕਿ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਨਾ ਕਿਉਂ ਬੋਲਣ ਲਈ, ਮੈਂ ਖੜ੍ਹ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦੇਰ, ਔਰ ਆਵਾਜ਼ ਵੀ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਅਰਦਾਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਦੁਆ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਵੀ ਠੀਕ ਰਹੇ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਿਹਤ ਵੀ ਜਲਦੀ ਠੀਕ ਹੋਵੇ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂਗਾ, ਗਾਇਕਾਂ ਦੀ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਨਾਂ ਸੁਰਿੰਦਰ ਸ਼ਿੰਦਾ ਜੀ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਗਾਇਕੀ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਨਛੱਤਰ ਗਿੱਲ ਦੀ ਗਾਇਕੀ ਮਿਲਦੀ ਜੁਲਦੀ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਸੁਰਿੰਦਰ ਸ਼ਿੰਦਾ ਦੀ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਨਾਲ ਨਛੱਤਰ ਗਿੱਲ ਹੋਣਾਂ ਦੀ ਵੀ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਹਿੱਕ ਦੇ ਜ਼ੋਰ ਨਾਲ ਔਰ ਸੁਰੀਲਾ ਗਾਉਣਾ, ਇਹ ਦੋਨੇ ਗੱਲਾਂ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਨੇ। ਹਿੱਕ ਦੇ ਜ਼ੋਰ ਨਾਲ ਗਾਉਣਾ ਔਰ ਸੁਰੀਲਾ ਗਾਉਣਾ, ਇਹ ਦੋਨੋਂ ਵੀਰ ਸਾਡੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਗੱਲ 'ਚ ਕਾਬਲ ਨੇ। ਸੋ ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂਗਾ ਸੁਰਿੰਦਰ ਸ਼ਿੰਦਾ ਜੀ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਸ਼ਬਦਾਂ ਦੇ ਫੁੱਲ ਭੇਟ ਕਰਨ। ਜੁਗੋ ਜੁਗ ਅਟਲ ਆਦ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਪਵਿੱਤਰ ਹਜ਼ੂਰੀ 'ਚ ਬੈਠੀ ਹੋਈ ਸਾਰੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀਓ, ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫਤਿਹ ਗਜਾਓ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸੋ ਅੱਜ ਉਦਾਸ ਸਮੁੰਦਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਦਾਸ ਸੁਰਾਂ ਸਾਹਮਣੇ ਬੈਠੀਆਂ ਨੇ, ਸੰਗੀਤ ਨੂੰ ਮੁਹੱਬਤ ਦੇਣ ਵਾਲੇ, ਸਤਿਕਾਰ ਦੇਣ ਵਾਲੇ ਅੱਜ ਬਹੁਤ ਗਮਗੀਨ ਮਾਹੌਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਹਾਵ ਭਾਵ, ਦੁੱਖ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਬੀਬੀ ਜੀਓ ਦਲਵਿੰਦਰ ਕੌਰ ਜੀ ਇਸ ਫਾਨੀ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਚਲੇ ਗਏ ਨੇ। ਲੇਕਿਨ ਜੋ ਇਨਸਾਨ ਦੁਨੀਆ 'ਤੇ ਆਇਆ ਉਹਨੇ ਜਾਣਾ ਤਾਂ ਹੈ, ਪਰ ਜੋ ਕੁਝ ਉਹ ਚੰਗਾ ਕਰਕੇ ਜਾਂਦਾ ਉਹਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਅਨਾਇਤ ਲੰਮੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਹੁੰਦਾ। ਸੋ ਬੀਬੀ ਦਲਵਿੰਦਰ ਕੌਰ ਇੱਕ ਧੀ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਮਾਂ ਤੱਕ ਦਾ ਸਫ਼ਰ ਕਿੰਨਾ ਹੀ ਸੰਘਰਸ਼ਸ਼ੀਲ ਰਿਹਾ ਸੀ। ਸੋ ਧੀ ਤੋਂ ਆਪਣੀ ਉਮਰ 'ਚ ਆ ਕੇ ਮਾਂ ਦਾ ਰੂਪ, ਪਤਨੀ ਦੇ ਰੂਪ 'ਚ ਔਰ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਅਦਬੀ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਦੇਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਾਂ ਦਾ ਹੱਥ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਸੋ ਸੁਰੀਲੀ ਸੰਗੀਤ ਵਿੱਦਿਆ ਔਰ ਸੁਰੀਲੀ ਗਾਇਕੀ ਦਾ ਮਹਾਰਥੀ ਨਛੱਤਰ ਗਿੱਲ, ਜਿਸ ਦੀ ਗਾਇਕੀ ਦੀ ਜੋ ਵਿਲੱਖਣਤਾ ਹੈ, ਉਹ ਜੋ ਇੱਕ ਘਰੇਲੂ ਸਪੋਰਟ ਮਿਲਦੀ ਹੈ ਨਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਗਾਓ, ਸਤਿਗੁਰ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਹੈ, ਪਰਿਵਾਰ ਨਾਲ ਹੈ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਹੈ। ਸੋ ਇਹ ਜੋ ਐਨਰਜੈਟਿਕ ਗੱਲਾਂ ਮਿਲਦੀਆਂ ਨੇ, ਉਹ ਚਾਹੇ ਖਿਡਾਰੀ ਹੈ ਚਾਹੇ ਗਾਇਕ ਹੈ, ਫਿਰ ਉਹ ਖੁੱਲ੍ਹ ਕੇ ਖੇਡਦਾ। ਸੋ ਨਛੱਤਰ ਗਿੱਲ ਬਹੁਤ ਸੁਰੀਲਾ ਗਾਇਆ ਹੈ ਔਰ ਉਹਦੀ ਗਾਇਕੀ ਦਾ ਜੋ ਸਵਾਦ ਵਾਲਾ ਪਨ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਗਾਣਾ ਸਟਾਰਟ ਕਰਕੇ ਵਿੱਚ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ, ਪੂਰਨ ਸੁਣਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਸੋ ਦੁਨੀਆ 'ਤੇ ਸਿਕੰਦਰ ਪੋਰਸ ਵਰਗੇ ਵੀ ਚਲੇ ਗਏ, ਕੁਦਰਤ ਦੀ ਮਾਇਆ ਦੇ ਅੱਗੇ ਆਜ਼ਾਦ ਕਿਸੇ ਦੀ ਪੇਸ਼ ਨਾ ਜਾਂਦੀ, ਕੁਦਰਤ ਦੀ ਮਾਇਆ ਦੇ ਅੱਗੇ ਆਜ਼ਾਦ ਕਿਸੇ ਦੀ ਪੇਸ਼ ਨਾ ਜਾਂਦੀ, ਕਿਹੜੇ ਦੇਸੋਂ ਆਉਣੇ ਪੰਛੀ ਕਿਹੜੇ ਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਤੁਰ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਚਲੇ ਗਏ ਬੀਬੀ ਦਲਵਿੰਦਰ ਕੌਰ ਜੀ। ਕਿਉਂਕਿ ਅਸਲੀ ਔਰਤ ਇੱਕ ਵਾਈਫ ਦਾ ਰੂਪ ਹੈ, ਇੱਕ ਉਮਰ ਦੇ ਪੜਾਅ 'ਤੇ ਆ ਕੇ ਉਹ ਤੁਹਾਡੀ ਦੋਸਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਕਿ
क्योंकि जिंदगी तो जो इंसान डोलता है किसी गल तो हिलदा है या वो मां दे कोल जांदा दे या घरवाली दे कोल जाके दिल की गल करता। सो जब भी कोई ऐसा उतार चढ़ाव जिंदगी च आया बीबी होरां ने पूर्ण साथ दिता ते उस वेले दे विचों निकलण दे विच भी उन्हां दा वड्डा हथ रहा कि सतगुरु तेरे नाल है मैं तेरे नाल है। सो बीबी जी उन्हां बारे बहुत गल्लां मेरे तो पहला बड़े सूझवान बुलारे बोल के गए ने। सो मैं बतौर आर्टिस्ट नचीज यही कह सकता कि हे परम पिता परमात्मा उस विछड़ी रूह अपने चरणों के वासा दें ते गिल परिवार को भाणा मनण का फल बख्शी। इन्ने कहता हुआ मेरी हाजिरी कबूल करो बहुत भुला हुई हो शुक्रिया मेहरबानी। संगत विच रणजीत मणि साहब अशोक फलौरिया विक्की मोदी जी हरजीत सिंह मठारू काका वीर कोटफतोई बलवीर सूफी साहब कलविंदर सिंह बदेशा निशावर ढींसा नरेंद्र खक साहब निर्मल सिंह मखण हैप्पी लोचम दलवीर शेरगिल संता बंता साहब गुरप्रीत वाहद रौन सहरा और गोगा धारीवाल वह भी बैठे ने उन्हों का भी परिवार को बहुत धन्यवाद है। हुण मैं बेनती करांगा अखीर दे विच सरदार बलवीर सिंह चंगेड़ा साहब परिवारक मैंबर ने वो सारी संगत का धन्यवाद करनगे अपने शरदा के फुल भी भेंट करनगे। सरदार बलवीर सिंह चंगेड़ा साहब कनेडा तो शाहिद आलम शब्द गुरु साहब श्री गुरु ग्रंथ साहब की हजूरी बच्च बीबा दलविंदर कौर की अंतम अरदास शामिल हो गुरु खालसा जी फतेह प्रवान करो वाहेगुरू जी का खालसा वाहेगुरू जी की फतेह। बहुत सारिया शिक्षित ने आपो अपने विचार इस समय अनुसार रखे। मौत एक अटल सच्चाई है जो व्यक्ति इस संसार में पैदा होया एक दिन जदों उसकी सुवासा की पूंजी खत्म हो गई उसने मिथ्या संसार में अलविदा कह के दतार पातशाह के चरणों में यात्रा की। जिन्हें आप संगत के रूप में नछत्र सिंह गिल नूं बच्चे बच्ची नूं दिलासा देण दे इत्थे हाजर होया मेरे सामने वो सारा सी अखां दे गुजर रहा। जदों नछत्र नूं व्याहुण असी पाटे पंजाब दे नामवर ढाडी उत्थे हाजर होए वो चावां वाला दिन फिर हर घड़ी जो भी परिवार का समागम होया उस विच मैनूं हाजर होण दा मौका मिले। अकालगढ़ की धरती ते नछत्र गिल दी सत्कार जो माता बीबी तरसेम कौर नूं तोरिया उदों भी सारे पंजाब के नामवर कलाकार गुरु हरगोबिंद साहब के पावन पवित्र स्थान उत्ते पहुंचे। सरदार हरदीप सिंह गिल पंजाब का नहीं संसार का प्रसिद्ध ढाडी होया जिसके सरंगी के पोटे अज भी जो असीं सुनते हैं अज भी जो हरपाल संधु नूं सरबण सिंह माजक नूं कुलदीप सिंह भुल्लेआ नूं चाहे दरबार साहब न रहे चाहे भौरा साहब न रहे चाहे पंडित सुच्चा सिंह कहारपुरी न रहे नाम कमाया नहीं संसार में कहते हैं कि बोर्ड की जगह बोर्ड नहीं लगता पर जिस वेले सतगुरु की कृपा हो जाए फिर अकालगढ़ नगर में हरदीप सिंह के घर में एक ऐसा बोर्ड लगा जिस बोर्ड ने संसार में अपना नाम कमाया नछत्र गिल मालक की रहमत रही। इस मौके तो आप जो मैं सोचता बैठा जिदन सुखमी साहब का घर पाठ होया उस बच्चे धी के रूप में मैं मिलया चाचा जी जब धी का ब्याह किया सुखमी का उस दिन चाचा ने बोले फिर मैं तो चौधरी मोहन लाल कृष्ण के कोल गया एक तौका महाराज में नर साहब कृष्ण
और की और भाई चित पत रहा ठगार नानक फांसी गल पर कदे इस परिवार ने नहीं सोचे आए सा कनेडा की धरती तो ठीक है कनेडा भी बीमार सी साड़ी भी उत्थे भी इलाज होया इत्थे भी इलाज होया भरा बन के बलदीप गिल नाल खड़ा हर दुख विच इस परिवार के नाल खड़ा हुंदा उत्थे भी असीं हार पुछ करा जो नछत्तर नूं फोन करना की हाल ठीक है चाचा इत्थे आए इत्थे इलाज विच कोई कसर नहीं छड्डी महाराज एक तोहका है वह मैं तोहका के अपने विचार नूं समाप्त कर लगा दुनिया का हर डॉक्टर बीमारी का इलाज करता वो ये कहता कि इस बीमारी की दवाई मेरे को मैं इलाज कराँगा मरीज बच जाएगा वैद कहे हाँ ही भला दारू मेरे बस पर सच्चे पातशाह ने फैसला किया ये तो वस्त कपार की जब ली जे तब खास सानू नहीं सी पता कि 14 के ब्याह तो बाद 15 की रात ऐसी आनी है कि साड़ी धी ने साड़ी बच्ची ने सानू विछोड़ा दे के अकाल पुरख के चरणों में चा भरा अरदास है सतगुरु के चरणों में सच्चे पातशाह उस पिछड़ी आत्मा नू अपने चरणों में निवास बख्श महाराज सानू दलासा गुरु के बाणी में वख वख जगह एक गल उत्ते निछत्र गल खत्म होंदी आपे हर एक रंग है आपे बहरंगी जोत उस भावे नानका साई गर्ज मैं गिल परिवार वालों सरदार बंता सिंह तहसीलदार का परिवार अकालगढ़ का हरदीप सिंह गिल बीबी तरसेल कौर अजीत सिंह और इस परिवार में निछत्र विरेंद्र नरेंद्र सिंह सारा परिवार सारे गिल परिवार वालों तुहाडा सारे आए हुए देश के लिए संसार भर के प्रसिद्ध कलाकारां दा संगीत की दुनिया का बाकी सारे पोलिटिकल आगुआं दा बहुत बहुत धन्यवाद करदा जो तुसीं आके दुख विच शामिल हो दुख विच शामिल होइए दुख घटदा खुशी विच शामिल होइए खुशी वधदी है महाराज कृपा करे इस परिवार नूं आने वाले समय में सतगुरु चढ़दी कला बख्शे गुरु हरगोबिंद साहब का स्थान है गुरु हरगोबिंद साहब के नगर के नाल ही परिवार का संबंध है अकालगढ़ नाल बहुत वड्डा इतिहास है अकालगढ़ नगर का मीरी पीरी के मालक इसे रस्ते तो भी लंघते हुए जिस वेले दुर्गापुर पंगा तो गए फिर अकालगढ़ चरण पाए करगी धर पातशाह के लगते जगह बाबा अजीत सिंह जिस वेले बसरी लड़ाई लड़के आए वो उत्थे आए सिंह शहीद होए उन्हां दा संस्कार होया उन्हां शहीदां दे असीं स्थान उत्ते जाके हाजरी भरते हैं तुहाडा सारिआं दा गिल परिवार वालों बहुत बहुत धन्यवाद जो तुसीं साडे दुख विच आ के शामिल होए हो मालक धी नूं अपने चरणों में निवास बख्शे मेरे बच्चों को सतगुरु पाणा मिलण का बल बख्शे वाहिगुरू जी का खालसा संगत विच हरजीत हरमन साहब बिट्टू खन्ने वाला हरभजन सिंह राठौर और रणजीत सहोता साहब बैठे ने परिवार वालों उन्हों का भी धन्यवाद हुण कड़ा प्रसाद की देख बरताई जाऊगी उस तो बाद परम सत्कार जो गुरु नूं प्यारी सत्संग जीओ आप शहनशाह दो आलम हजूरे अनवर साहिब कमाल सरवर कायनात फकरे मौजूदा साहब श्री गुरु ग्रंथ साहिब पावन गोदी विच बैठे हो सत संगत दास नूं गुरु संगत का यही माण है कि धार्मिक स्टेज उत्ते मैं बोल सकदा गुरबाणी कंठ है समय को निजागत रखते हुए असी मैनू गिल साहब ने हुक्म लाया कि आप विजय तमीज साहब स्टेज का संचालन करेंगे सो प्रमाण नहीं मैं कोई देना मां बारे कहांगा दो लफ्ज कि एक बार जे तुर जण मावां ते मुड़ के लभदियां नहीं जदों मेरी मां इस दुनिया तो रुखसत हुई चंगेड़ा साहब मैं लिखिया सी कि धियां ते पुत्रां दे पर्दे हर हालत विच ढकदी मां बच्चियां लई हर कष्ट सहारे दुख चलणो ना थकदी मां सुकी थां ते बच्चा पावे गिली थां ना अकदी मां बन जावे भावें पुत कपुत्र पर वैर नहीं बन सकदी मां ते लोको राही क्यों ना आखे पूजा दे हक दी मां मेरी छोटी भैन दलविंदर कौर ओ मां जिन्होंने इस काबिल बच्चे बनाए हरवीर पुत्रा वर्गा हरवीर होंगकांग तो भतीजा उन्होंने जीवन जी आके देखना है मनीषा सो फिल्म इंडस्ट्री म्यूजिक इंडस्ट्री सारी पहुंची है दर्जा दर्जे तो सारे
सत्कारत हो आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद जी आए तो दुख वढ़ाया है। तो लास्ट में गल कह के फतेह बुला दिया कि मरने वाले मरते हैं, उड़परी साहब मरने वाले मरते हैं लेकिन फना होते नहीं, वो मरकर हकीकत में हमसे कभी जुदा होते हैं। अली साहब उन्हें जादा सदा सुरपुर साहब इस परिवार न कहन रह दियाँ वो सदा ही उन्होंने शीसा पुत्र अपने बच्चे ही है साड़ी भैन बड़ी मम्मी सुनी गल कि मैं जाचक हाँ मैं माण है कि नछत्र गिल साहब का मैं धार्मिक प्रोग्राम का स्टेज सकत्र हाँ जो भी पच्ची भी प्रोग्राम इन्होंने धार्मिक लाए हैं तो मेरे ख्याल एको एक रहा हो जो मैं कितने बह बार सीजन नहीं आ सकया इन्ना माण बख्शते ने लख लख शुकराना करता आप संगत का जिन्होंने दुख की घड़ी चक दुख मंडाया मन बहुत अरदास है। सो सत्संग आओ सारे अरदास बेनती अंत अरदास गुरु साहब करिए कि देहो सचल असीसणिया जो होवे साहब सोवे। वाहिगुरू जी का खालसा वाहिगुरू जी की। बहुत दुखदाई समा है कि जदों साडे सत्कारयोग भैन जी दलविंदर कौर गिल जी जिहड़े कि पंजाबी दे जिहड़े नामी कलाकार सरदार नछत्र सिंह गिल दे धर्म सपुतनी सन वो पिछले दिन गंभीर बीमारी तो बाद सानू सदीवी विछोड़ा दे गए। इस उम्र दे विच विछोड़ा दे जाना बहुत दुखदाई हुंदा और खास करके जदों बच्चों दीआं शादियां रखियां होण ते विच विचाले इस तरह का भाणा वापरे तो होर भी दुखदाई। मैं गुरु महाराज के चरणों च अरदास करदा कि परमात्मा विछड़ी आत्मा नूं अपने चरणों च निवास बख्शे ते सारे परिवार नूं भाणा मन्नण दा बल बख्शे। भी देखिया ने खुशियां दे विच गमियां भी आईया लेकिन वो उस गुरु महाराज का शुकराना ही करता रहा। सो महाराज दी एक मिनट मत्था टेक लैण दे। हाँ जी सो मैं यही कहूँगा कि मेरे वालों मेरे परिवार वालों शिंदा फैमिली वालों सो शिंदा लवर्स ग्रुप वालों मेरे सारे शागिरदां वालों असी दुख की कड़ी दे विच उन्हां दे नाल खड़े हैं। वाहिगुरू उन्हां नूं अपने चरणों च वासा देवे ते ये दुख की घड़ी चो निकलन वास्ते उन्हां दी मदद करे। नछत्र गिल जिल दे नाल काफ़ी लंबा अरसा तुसीं काम कीता भाभी जी का कितना कु सपोर्ट रहा उन्हां दे जीवन दे विच? औरत की सपोर्ट बहुत बड़ी हुंदी है वाइफ की सपोर्ट हुंदी है और उन्हें सदा ही उन्हें सपोर्ट किया कि गा तकड़ा होके गा। जिंदगी बहुत टोए भी आ जाते हैं सड़क टेढ़िया मेढ़िया भी आ जाए ने हवा के रुख भी बदलते ने खूबसूरत दिन होंगे रात भी हो जाती है बड़े दौर उन्हें देखे ने पर बीबी दलविंदर कौर ने सदा उन्हें सपोर्ट किया। थैंक यू। सच परिवार के नाल दुख वंडाने लिए पंजाबी इंडस्ट्री तो कई हस्तियां पहुंचिया ने लाइव तस्वीर तुहानू विखा रहे हैं सो बहुत सारिया हस्तियां इतने पहुंचिया हुई ने उन्होंने नाल गलबात भी कर रहे हैं सो लाइव तस्वीर RPD24 के जरिए तुहानू विखा रहे हैं। सत श्री अकाल जी। इस दुख की घड़ी दे विच जिथे ठाठा मारदा समुंदर गमां दे समुंदर बह रहे ने दुनिया उदास है सुरां उदास ने रागी सिंघां दी दुनिया की एक महान आवाज़ और बड़ा नाम भाई मनजीत सिंह जी फलौर वाले यानी कि कैलीफोर्निया दे विच अजकल गुरु घर की सेवा कर रहे हैं ये भी बड़े उदास ने और उहदी गायकी दे बड़े प्रशंसक रहे ने की कहोगे जी तुसीं? सब तो पहला वाहिगुरू जी का खालसा वाहिगुरू जी की फतेह। अज एक बहुत ही दुख भरी घड़ी है कि जिस दे विच असी सारे शामिल होए हैं बहुत संगीत की दुनिया के महारथी कलाकार सिंगर साढ़े सत्कारयोग वीर सरदार नछत्र सिंह गिल जिन्होंने एक पास महाराज ने खुशियां का समा लख खुशियां पातशाहियां जे सतगुर नज़र करे बेटी दे आनंद कारज बेटी नूं विदया किया है पर दूजे दिन ये भाणा वापरिया है साढ़े भैन जी इस दुनिया नूं अलविदा कह के दविंदर कौर तीजे दिन बेटे का विआह होना सी पर सारियां वो खुशियां जो अज इस रूप में चन के असीं अंतम अरदास में सारे शामिल होए हैं वाहिगुरू दे अगे यही अरदास है कि महाराज उन्होंने विछड़ी आत्मा नूं अपने चरणा कमला निवास बख्शिश करन पिछे परिवार नूं इह भाणा मन्नण दा बल बख्शिश करन जी। वाहिगुरू जी का खालसा वाहिगुरू जी की फतेह।
ਚਰਨਜੀਤ ਆਹੂਜਾ ਜੀ ਵੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਮੌਜੂਦ ਹੈ, ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਆਹੂਜਾ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ। ਜੀ ਸਰ, ਅੱਜ ਦੁੱਖ ਦੀ ਘੜੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਦੁੱਖ ਸਾਂਝਾ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਪਹੁੰਚੇ ਹੋ, ਕੀ ਕਹੋਗੇ ਸਰ? ਥੋੜਾ ਉੱਚਾ ਬੋਲੋ ਸਰ। ਅੱਜ ਦੁੱਖ ਦੀ ਘੜੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਦੁੱਖ ਸਾਂਝਾ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਪਹੁੰਚੇ ਹੋ, ਤੇ ਦਲਵਿੰਦਰ ਕੌਰ ਜੀ ਨੂੰ ਸ਼ਰਧਾਂਜਲੀ ਭੇਂਟ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਕੁਝ ਸ਼ਬਦ। ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ, ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਹੁਣੇ ਵੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਬਹੁਤ ਭੋਗ 'ਤੇ ਜਾਈਦਾ, ਬਹੁਤ ਅੰਤਿਮ ਅਰਦਾਸ 'ਤੇ ਜਾਈਦਾ, ਪਰ ਅੱਜ ਇੰਨਾ ਦੁੱਖ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਕਿ ਜਿੱਥੇ ਸ਼ਹਿਨਾਈਆਂ ਢੋਲ ਵੱਜਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਸੀ, ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਭੰਗੜੇ ਪੈਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਸੀ, ਉੱਥੇ ਮਾਤਮ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਬਣ ਗਿਆ ਔਰ ਕੋਈ ਉਮਰ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਤਮਿਕ ਸ਼ਾਂਤੀ ਲਈ, ਅੰਤਿਮ ਅਰਦਾਸ ਲਈ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦੇ ਚਰਨਾਂ 'ਚ ਹਾਜ਼ਰ